सर्दियां आने से पहले ही नज़ला ज़ुकाम और खांसी स्टार्ट हो जाती है। गले में खराश हो या बलगम का आना या सीने में हो जकड़न, इन तमाम चीज़ों के लिए मैं एक ज़बरदस्त सा नुस्खा आपको बता रही हूँ। ये नुस्खा आजमूदा है और आपको बेहतरीन रिज़ल्ट देगा एक ही दिन में। आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। इसका इस्तेमाल बच्चे भी कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो इस नुस्खे के लिए हम सबसे पहले लेंगे अदरक यहाँ पे मैंने ली है 150 ग्राम। अदरक खाने के बेहद फ़ायदे हैं, लेकिन अदरक को सेक के खाने के उससे भी ज़्यादा फ़ायदे हैं। अदरक का इस्तेमाल नज़ला, खांसी और ज़ुकाम जैसी बीमारियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो इस रेमेडी का इस्तेमाल आप सर्दियां शुरू होने से पहले भी कर सकते हैं, ताकि नज़ला, ज़ुकाम और खांसी जैसी बीमारी से बचा जा सके। तो अदरक को मैंने लो फ्लेम पर सेक लिया है एक साइड से, और टर्न करके अब मैं दूसरी साइड से सेक रही हूँ। तो अलट पलट करके आपको इसको देखते जाना है कि ये अच्छे तरीके से तमाम तरफ से सेक जाए। हल्की आंच पे इसको सेकना है ताकि ये जले नहीं। तो इसको तकरीबन हम तब तक सेकेंगे जब तक कि ये अच्छे से चारों तरफ से सिक ना जाए। तो अदरक को अच्छे से सेक लिया है, अब मैं इसको उतार लूँगी। उतारने के बाद अदरक को हम रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लेंगे। इसके बाद पानी का एक बोल लेंगे और उसमें ये अदरक डाल के अच्छे से इसको इस तरीके से मसल के साफ़ कर लेंगे। अब ये हम छिलका आराम से उतार सकते हैं, क्योंकि जब हम ये छिलका अब उतारेंगे तो हाथ में कालक नहीं लगेगी। तो इसका छिलका आराम से इस तरीके से उतार लेंगे। और ये अदरक बहुत सॉफ्ट हो चुकी है सिकने के बाद। इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस करने के बाद अब हम इसको ग्राइंडर में पीस लेंगे। पीसते वक्त इस बात का ख्याल रखना है कि पानी ना डाला जाए। अगर पीसने में मुश्किल हो रही है तो ज़रा सा पानी डाल के पीस लें। अब मैंने एक पैन ले लिया है। पैन लेने के बाद ये अदरक का पेस्ट इसमें डाल दिया है। साथ ही मैं इसमें डाली हूँ गुड़, जो कि मैंने लिया है 250 ग्राम, क्योंकि कैंडी बनाने के लिए हमें गुड़ का इस्तेमाल ज़रूरी करना है। सर्दियों में गुड़ का इस्तेमाल भी किया जाता है, क्योंकि गुड़ गर्म होता है और ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो गुड़ को हम इतना पकाएंगे हल्की आंच पर ताकि ये मेल्ट हो जाए और अदरक का पानी भी खुश्क हो जाए। तो गुड़ मेल्ट हो रहा है, इतनी देर में हम डाल देते हैं कुछ मसाले। तो यहाँ पे ली है 1/4 टीस्पून अजवाइन और इसको हाथों की मदद से क्रश कर लिया है। अजवाइन हमारे हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1/4 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, जो कि हमारे गले की खराश और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। 1/4 टीस्पून हरी इलायची का पाउडर ऐड किया है, खुशबू और मज़ेदार से टेस्ट के लिए। अच्छे से इसको मिक्स कर लें और गुड़ को अच्छे तरीके से मेल्ट होने दें। अब हम इसमें ऐड करेंगे दालचीनी पाउडर 1/4 टीस्पून। आप इसमें काला नमक भी ऐड कर सकते हैं। काला नमक भी हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है। इसको मैंने इतनी देर पकाया है हल्की आंच पे कि ये गाढ़ा होने लगा है, और आप देख सकते हैं कि ये मिक्सचर साइड छोड़ने लगा है पैन की। तो इसका मकसद है कि ये रेडी हो चुका है। फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। इसको हम रूम टेम्परेचर पे अब ठंडा कर लेंगे। तो ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसकी बना लेते हैं कैंडी। तो हाथों को पहले मैंने ग्रीस कर लिया है। इसके बाद हम थोड़ा सा मिक्सचर हाथों में लेंगे और इसकी कैंडी बना लेंगे। आप कोई भी कैंडी की शेप दे सकते हैं। आप 2 साइज़ की कैंडियाँ बनाने, एक बच्चों के लिए छोटी और एक थोड़ी सी बड़ी साइज़ की। अब इसको हम पिसी हुई चीनी या आइसिंग शुगर में कोट कर देंगे, तो बिल्कुल कैंडी की तरह ये बन जाएगी। तो इसी तरीके से हम तमाम कैंडी तैयार कर लेंगे। अगर आपको बच्चों को देनी है तो छोटी कैंडी बनाकर, यानी कि 1/2 टीस्पून के करीब वो कैंडी हो, वो आप बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। और थोड़ी बड़ी कैंडी जो कि 1 टीस्पून के बराबर होगी, वो आप बड़ों को दे सकते हैं। ये जिंजर कैंडी खाने से आपके जोड़ों का दर्द, पेट के और गैस के मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। खाना हज़म करने में मदद देता है, हाजमा आपका दुरुस्त करता है। तो आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट सी ये कैंडी बनी है।
आप इसको बनाकर 15 दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। आज ही से आप इस कैंडी का इस्तेमाल कीजिए ताकि नज़ला, जुकाम और खांसी जैसी बीमारियों से बचा जा सके।